हेलो एवरीवन, सो आई वेलकम यू ऑल. दिस इज़ आर थर्ड वीडियो ऑन डी एंड एफ ब्लॉक सीरीज. ओके, सो इन लास्ट वीडियो वी स्टडीड अबाउट व्हाट आर डी ब्लॉक एलिमेंट्स, व्हाई दे आर नोन एज ट्रांजिशन एलिमेंट्स, व्हाट इज देयर पोजिशन इन पीरियोडिक टेबल एंड द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिग्रेशन, हाउ दे ऑकर इन नेचर. एंड विद दैट वी हैव ऑलरेडी स्टडीड द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ ट्रांजिशन element. So now we will start with general trends in transition series. We have already seen the atomic radii, ionic radii, and today we will start with ionization enthalpy. But before that, we will quickly revise atomic radii and ionic radii, how the trends vary in the transition series. Now, as you go down the group, in the periodic table, atomic radii decreases. Sorry, atomic radii increases. And as you go from left to right, in the periodic table, atomic radii decreases. Okay. Ionization enthalpy is inversely proportional to atomic radius. That means, as the atomic radius increases, ionization energy decreases, and as the atomic radius decreases, ionization energy increases. We have already studied about metallic character, non-metallic character. Okay, so let's get started. Atomic series, atomic radii, and ionic radii. In the series of 3D transition element, the atomic radii decreases according to the trend, because we are going from left side to right side. Okay, but this decrease is not very regular. Okay, because when we move from scandium to chromium, there we see a gradual decrease, right? But from chromium to copper, atomic radii neither increases nor decreases. In fact, it remained constant. ठीक है, atomic radii की value जो है वो same रहेगी, increase भी नहीं होगी और decrease भी नहीं होगी. At the end of the series, from copper to zinc, it slightly increases. Why this is so? This is because as you move from scandium to chromium, right, as the atomic number is increasing, that means one electron is increasing. Okay, because at each stage electron is adding to n minus 1 d orbital, nuclear charge is increasing, right? And as the nuclear charge is increasing, atomic radii decreases. From chromium to copper, now as I already said, each electron is adding in which orbital? It is added in n minus 1 d orbital. So that d electron will provide a screening effect to the valence electron from the nucleus. Okay, wo d electron kya karenge? Wo aapke valence electron ko, that means ns electron ko shield karenge. Kisse? From nuclear attraction of the nucleus. ओके, सो न्यूक्लियर चार्ज भी बढ़ रहा है, स्क्रीनिंग इफेक्ट भी बढ़ रहा है, तो दोनों एक दूसरे को क्या कर रहे हैं? अपोज कर रहे हैं, राइट? दोनों के बीच में कंपटीशन चल रहा है, बट एक टाइम आएगा जब दोनों इक्वल हो जाएंगे. सो एट दैट टाइम क्रोमियम टू कॉपर रिडा इज कॉन्स्टेंट, रिडा इज सेम. एट द एंड ऑफ द सीरीज वी विल सी दैट ऑल इलेक्ट्रॉन्स आर पेयर्ड. तो अब सारे इलेक्ट्रॉन पेयर्स है, तो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शन बढ़ेगा, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शन बढ़ेगा, दैट मीन्स इलेक्ट्रॉन विल ट्राई टू मूव अवे फ्रॉम ईच अदर. जैसे जैसे इलेक्ट्रॉन एक दूसरे से दूर जाने की कोशिश करेंगे, वैसे वैसे आपका इलेक्ट्रॉन क्लाउड बढ़ता जाएगा, राइट? एंड दैट इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शन इज मोर देन द न्यूक्लियर चार्ज, दैट्स व्हाई एटॉमिक रेडाई इंक्रीजेस. आई होप इट इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू. ओके, now we will quickly revise ionic radii. Yeah, one more thing, atomic radii increases down the group. Matlab first transition series se jab hum second transition series pe aayenge aur second se third pe aayenge, humne abhi trend dekha hai, right? Scandium,
एट्रियम एंड लैंथेनम. ओके, तो जैसे जैसे आप नीचे आओगे वैसे वैसे एटॉमिक रेडाई इंक्रीज होगी, है ना. तो सेकेंड ट्रांजिशन सीरीज की एटॉमिक रेडाई इज मोर देन दैट ऑफ फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज, राइट. एंड बट इन थर्ड ट्रांजिशन सीरीज, इन थर्ड ट्रांजिशन सीरीज एक्सेप्ट लैंथेनम, रिमेनिंग जितने भी एलिमेंट है इन योर थर्ड ट्रांजिशन सीरीज, देयर एटॉमिक रेडाई इज इक्वल टू दैट ऑफ सेकेंड ट्रांजिशन सीरीज बिकॉज ऑफ लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन. द एटॉमिक रेडाई ऑफ द एलिमेंट्स ऑफ सेकेंड एंड थर्ड ट्रांजिशन सीरीज एक्सेप्ट लैंथेनम आर नियरली सेम. किसके वजह से? बिकॉज ऑफ लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन, विच वी विल डिस्कस लेटर इन द यूनिट. ठीक है, फिलहाल के लिए सिर्फ इतना याद रखिए. नेक्स्ट इज योर आयोनिक रेडाई. नाउ द ट्रेंड विच वी ऑब्जर्व इन आयोनिक रेडाई इज सिमिलर टू दैट ऑफ द ट्रेंड ऑफ एटोमिक रेडाई. ओके, बट वी स्टडी आयोनिक रेडाई इन टू एस्पेक्ट्स, दैट इज वी विल स्टडी इट फॉर द डिफरेंट मेटल इन द सेम ऑक्सीडेशन स्टेट एंड वी विल सी इट फॉर द एलिमेंट इन डिफरेंट ऑक्सीडेशन स्टेट. ओके, नाउ हियर इट इज, यहाँ पे आपको कैडमियम टू जिंक दिया है. दिस इज नाउ लुक, दिस इज द एटोमिक रेडाई गिवन हियर, राइट. तो देखो डिक्रीज हो रहा है वैल्यू फ्रॉम क्रोमियम टू कॉपर. देखो ये वैल्यू कॉन्स्टेंट है नियर अबाउट, इतना मेजर इंक्रीज और डिक्रीज नहीं हो रहा है यहाँ पर. ओके, सो आयनिक रेडाई में क्या हो रहा है, हियर ऑल कैडमियम टू जिंक ऑल द एलिमेंट आर प्रेजेंट इन एम डायपॉजिटिव स्टेट एज वेल एज एन एम ट्राइपॉजिटिव स्टेट. तो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल सी फॉर द गिवन एलिमेंट इन डिफरेंट ऑक्सीडेशन स्टेट. ओके, तो कंसिडर करते हैं टिटानियम. टिटानियम इन डायपॉजिटिव आयनिक रेडाई इज 90. ओके, बट एज द ऑक्सीडेशन स्टेट इंक्रीजेस, ऑक्सीडेशन स्टेट इंक्रीज हुआ मतलब एक और इलेक्ट्रॉन उस एलिमेंट में से रिमूव हो गया. ओके, तो ऑक्सीडेशन स्टेट क्या हो गई है, डिक्रीज हो गई है. तो वॉट यू हैव टू रिमेंबर, एज द ऑक्सीडेशन स्टेट इंक्रीजेस फॉर अ गिवन एलिमेंट आयोनिक रेडाई डिक्रीजेस. अभी ऐसा क्यों हुआ, बिकॉज इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज जो था विच वॉज एक्सपीरियंस बाय द इलेक्ट्रॉन इंक्रीजेस. ठीक है, दिस इज ड्यू टू इंक्रीज इन इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज. सेकेंड हमने देखा था वी हैव टू सी फॉर द एलिमेंट इन सेम ऑक्सीडेशन स्टेट, राइट. तो अभी एज यू मूव फ्रॉम स्कैडमियम टू जिंक, जैसे जैसे आप स्कैडमियम से जिंक की तरफ जाओगे, इन ऑल एलिमेंट आर प्रेजेंट इन एम डायपॉजिटिव स्टेट. सारे के सारे एलिमेंट कौन से स्टेट में है, डायपॉजिटिव स्टेट में है. तो जैसे जैसे एज वी मूव फ्रॉम लेफ्ट साइड टू राइट साइड क्या हो रहा है, यहाँ पे 90 था, यहाँ पे 88, 84, 80. दैट मीन्स अगेन आयनिक रेडाई डिक्रीजेस. वाई दिस इज सो, बिकॉज न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीजेस. न्यूक्लियर चार्ज क्यों इंक्रीज हो रहा है, बिकॉज एटोमिक नंबर इंक्रीजेस, राइट. सो दिस यू हैव टू रिमेंबर. नाउ इन द गिवन पीरियड ट्रांजिशन एलिमेंट हैव सेम आयोनिक रेडाई देन दैट ऑफ रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट, हैव स्मॉल आयोनिक रेडाई देन रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट्स. सो दिस इज द थिंग विच यू हैव टू रिमेंबर, कि आयनिक रेडाई का ट्रेंड जो है वो सेम है दैट ऑफ एटोमिक रेडाई. जैसे जैसे आप लेफ्ट साइड से राइट साइड में जाओगे फॉर डिफरेंट एलिमेंट इन सेम ऑक्सीडेशन स्टेट, तो आयनिक रेडाई डिक्रीज होगी. एंड फॉर द गिवन एलिमेंट जो कि डिफरेंट ऑक्सीडेशन स्टेट में प्रेजेंट है, तो जैसे जैसे ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ेगा वैसे वैसे आयनिक रेडाई डिक्रीज होगी. दोनों का रीजन क्या है, बिकॉज ऑफ इंक्रीज इन इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज. अंडरस्टूड दिस? ओके, सो नाउ वी विल मूव फर्दर. नेक्स्ट इज योर आयनाइजेशन एंथैल्पी. नाउ व्हाट इज आयनाइजेशन एंथैल्पी? आयनाइजेशन एंथैल्पी इज द एनर्जी विच इज रिक्वायर्ड टू रिमूव a loosely bounded electron from the gaseous atom of an element, right?
ये रिएक्शन करने के लिए जो एनर्जी लगती है दैट इज आयनाइजेशन एनर्जी और आयनाइजेशन एंथैल्पी. अभी आपको ये रट्टा नहीं मानना है, मेक इट वेरी क्लियर. ओके, आपको लिंक करना है चीजों को एक दूसरे से. नाउ लिंक एटॉमिक रेडाई, न्यूक्लियर चार्ज एंड आयनाइजेशन एंथैल्पी. अभी ध्यान दो, देखो क्या होता है. डी ब्लॉक इज इन बिटवीन एस ब्लॉक एंड पी ब्लॉक, राइट? तो एज यू मूव फ्रॉम एस ब्लॉक टू पी ब्लॉक, बीच में क्या आएगा? डी ब्लॉक. तो पहले एस, डी, पी. तो जैसे जैसे आप एस से डी की तरफ आओगे वैसे वैसे क्या हो रहा है, एटॉमिक नंबर बढ़ रहा है. एटॉमिक नंबर बढ़ रहा है दैट मीन्स न्यूक्लियर चार्ज भी बढ़ेगा. अभी न्यूक्लियर चार्ज बढ़ेगा तो एटॉमिक रेडाई डिक्रीज होगा, राइट? एटॉमिक रेडाई डिक्रीज होगा. अभी एटॉमिक रेडाई डिक्रीज हो रहा है दैट मीन्स द अट्रैक्शन विच इज प्रेजेंट बिटवीन न्यूक्लियस एंड योर आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन इज मोर, राइट? वो अट्रैक्शन जो है, जो आपका आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन एक्सपीरियंस कर रहा है न्यूक्लियर अट्रैक्शन, वो कैसा है? वो ज्यादा है. तो वो न्यूक्लियर की तरफ अट्रैक्टेड फील करेगा. अभी हमें आयनाइजेशन एंथैल्पी में क्या करना है, हमें उसी इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालना है, राइट? हमें उसी इलेक्ट्रॉन को क्या करना है, बाहर निकालना है. अभी इस इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए मुझे ज्यादा एनर्जी लगेगी या कम एनर्जी लगेगी? ऑब्वियसली ज्यादा एनर्जी लगेगी. क्यों ज्यादा एनर्जी लगेगी? क्योंकि ये ऑलरेडी ज्यादा न्यूक्लियर अट्रैक्शन फील कर रहा है. ओके, क्यों फील कर रहा है? क्योंकि एटॉमिक रेडाई कम है, डिस्टेंस कैसा है, डिस्टेंस कम है, तो अट्रैक्शन ज्यादा होगा. अट्रैक्शन ज्यादा होगा तो इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए हमको ज्यादा एनर्जी प्रोवाइड करनी पड़ेगी. ओके, तो डी ब्लॉक एलिमेंट्स की आयनाइजेशन एंथैल्पी एस ब्लॉक एलिमेंट से कैसी है, ज्यादा है, राइट? द आयनाइजेशन एनर्जी ऑफ ट्रांजिशन एलिमेंट्स आर हाइयर देन एस ब्लॉक एलिमेंट्स एंड लोअर देन दैट ऑफ पी ब्लॉक एलिमेंट्स. ओके, दिस इज बिकॉज द एटॉमिक रेडाई ऑफ डी ब्लॉक एलिमेंट आर स्मॉलर देन एस ब्लॉक एलिमेंट्स and larger than p block elements. The nuclear charge which was experienced by the or the effective nuclear charge of transition elements are higher than s block elements and lower than p block elements. ye do points yaad ho gaye aapko, atomic radii, nuclear charge, aur inhi dono ko link karke you have to remember आयनाइजेशन एंथैल्पी, ठीक है? ऑब्वियसली न्यूक्लियर एटॉमिक रेडाई और आयनाइजेशन एंथैल्पी दे आर इनवर्सली प्रोपोर्शनल, आई ऑलरेडी टोल्ड यू दैट, है ना? सो दिस थिंग आप यू हैव टू रिमेम्बर. चलो अभी आयनाइजेशन एंथैल्पी विच वी हैव टू सी इज बेसिकली फॉर 3D ट्रांजिशन सीरीज. ओके, so as the atomic number increases across a transition series, the first ionization energy increases with some irregularities. No doubt ionization energy increase hogi, lekin kaise hogi? With some irregularities. मतलब इतने constantly increase नहीं होगी, कहीं increase होगी कहीं decrease हो जाएगी फिर increase हो जाएगी, उसे बोलते हैं irregularities है. okay? So what do you mean by first ionization energy? So it is the ionization energy in which we remove first electron. okay? So अभी metal atom से मैंने एक electron निकाला तो ये क्या हो गया, M mono positive. अभी इसमें से मैंने और एक electron निकाला तो ये क्या हो जाएगा, M डाइपॉजिटिव. तो इसमें क्या हो रहा है, दिस यहाँ पे जो मुझे एनर्जी लगी टू कन्वर्ट M टू M मोनो पॉजिटिव, दिस इज योर फर्स्ट आयनाइजेशन एंथैल्पी. एंड व्हेन आई कन्वर्ट M मोनो पॉजिटिव टू M डाइपॉजिटिव बाय रिमूविंग सेकेंड इलेक्ट्रॉन, दैट इज सेकेंड आयनाइजेशन एंथैल्पी. एंड इट गोज ऑन, थर्ड आयनाइजेशन एंथैल्पी, फोर्थ आयनाइजेशन एंथैल्पी, ऐसे चलते जाएगा. ओके, सो अभी वी हैव टू सी कि इरेगुलरिटीज क्यों है. ओके, व्हाई देयर इज इंक्रीज इन फर्स्ट आयनाइजेशन एनर्जी विद सम इरेगुलरिटीज. नाउ अभी हमने बोला कि जैसे जैसे एटॉमिक नंबर बढ़ेगा वैसे वैसे न्यूक्लियर चार्ज बढ़ेगा,
न्यूक्लियर चार्ज क्यों बढ़ रहा है? बिकॉज वी आर प्रोग्रेसिवली एडिंग वन वन इलेक्ट्रॉन टू एन माइनस वन डी ऑर्बिटल, राइट? तो अभी जब हम प्रोग्रेसिवली इलेक्ट्रॉन ऐड कर रहे हैं कौन से ऑर्बिटल में? डी ऑर्बिटल में, तो वो डी ऑर्बिटल क्या करेंगे? दे विल प्रोवाइड सम शील्डिंग इफेक्ट और स्क्रीनिंग इफेक्ट टू द योर आउटरमोस्ट इलेक्ट्रॉन. दो वो शील्डिंग इफेक्ट और वो स्क्रीनिंग इफेक्ट जो डी ऑर्बिटल देंगे वो इतना स्ट्रॉन्ग नहीं होगा, लेकिन दे विल हैव सम शील्डिंग इफेक्ट ऑन दैट आउटरमोस्ट इलेक्ट्रॉन. तो इसके वजह से क्या होगा? दैट इंक्रीज न्यूक्लियर चार्ज जो बढ़ रहा है विद द एटॉमिक नंबर, राइट, वो अपोज्ड होगा किससे? स्क्रीनिंग इफेक्ट से. ओके तो जब दोनों जब आपका न्यूक्लियर चार्ज अपोज्ड हो रहा है या स्क्रीनिंग इफेक्ट जब आपके न्यूक्लियर चार्ज को अपोज कर रहा है तो क्या होगा? उतना इंक्रीज रेगुलर नहीं होगा, देयर विल बी सम इरेगुलरिटीज. ओके सो द इरेगुलरिटीज आर ड्यू टू शील्डिंग ऑफ द वैलेंस इलेक्ट्रॉन फ्रॉम द न्यूक्लियस बाय एडेड एन माइनस वन डी इलेक्ट्रॉन. Thus, the effect of increased nuclear charge is opposed by screening effect. This is the reason why increase is irregular. Okay? So now we will see what is the ionization enthalpy order in different transition series. देखो यहाँ पे एक graph दिया है. This is your first transition series, titanium to copper. Okay? This is your second transition series, zirconium to silver. And this is your third transition series, hafnium to gold. Now, यहाँ पे देखो, titanium का increase हो रहा है, तो but यहाँ पे decrease हो गया, है ना? फिर यहाँ पे increase हो गया, फिर decrease हो गया. So, इसे बोलते हैं irregularities, okay? Now, you will see that second transition series जो है, उसकी आयनाइजेशन एंथैल्पी ज्यादा है देन योर फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज, और थर्ड की आयनाइजेशन एंथैल्पी सेकंड ट्रांजिशन सीरीज और फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज दोनों से ही बहुत ज्यादा है, राइट? तो ऐसा क्यों? बिकॉज इन थर्ड ट्रांजिशन सीरीज द एलिमेंट हैव फिल्ड 4s ऑर्बिटल, राइट? ये जो एलिमेंट्स है हैफनियम, टैंटलम, टंगस्टन, रेनियम, इनके पहले कौन से एलिमेंट्स आते हैं? एफ ब्लॉक एलिमेंट्स आते हैं, राइट? योर फर्स्ट लैंथेनाइड सीरीज आती है. ओके तो हैफनियम में क्या होगा? एफ 4f ऑर्बिटल फिल्ड होंगे, है ना? 4f 14 होगा. तो ये 4f 14 होगा, इसकी वजह से क्या होगा? 4f 14 शील्डिंग इफेक्ट प्रोवाइड करेगा. अभी F का जो शेप है इट इज वेरी कॉम्प्लिकेटेड, ओके? वो बहुत ही ज्यादा डिफ्यूज्ड है, तो वो उतना स्क्रीनिंग इफेक्ट नहीं प्रोवाइड कर सकता. मैंने पहले ही बोला सबसे ज्यादा स्क्रीनिंग इफेक्ट किसका होगा? S का होगा, फिर P का होगा, फिर D का होगा और फिर F का होगा. तो F का जो स्क्रीनिंग इफेक्ट है वो नियर अबाउट निग्लिजिबल होता है. तो जस्ट बिकॉज वो निग्लिजिबल है तो आपका जो आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, वो ज्यादा एक्सपीरियंस करेगा फोर्स फ्रॉम द न्यूक्लियस, वो ज्यादा अट्रैक्शन फील करेगा न्यूक्लियस से, राइट? या फिर उसको ज्यादा न्यूक्लियर अट्रैक्शन एक्सपीरियंस होगा, क्योंकि जो इनर इलेक्ट्रॉन है, जो आपका इनर इलेक्ट्रॉन है 4f जो इलेक्ट्रॉन है वो स्क्रीनिंग ही नहीं कर रहा, राइट? वो स्क्रीनिंग ही नहीं कर रहा. तो ये यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन है इसको ज्यादा न्यूक्लियर अट्रैक्शन फील होगा. अगर इस इलेक्ट्रॉन को ज्यादा न्यूक्लियर अट्रैक्शन फील होगा तो ये क्या करेगा? ये अंदर की तरफ आ जाएगा थोड़ा सा, राइट? ये यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा, है ना? यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा. तो अभी क्या हुआ? बिकॉज ये ज्यादा अट्रैक्शन फील कर रहा है, इसका डिस्टेंस थोड़ा सा कम हो गया है, तो अभी हमको इस इलेक्ट्रॉन को यहाँ से निकालने के लिए ज्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी, राइट? आयनाइजेशन एंथैल्पी विल बी हायर because the valence electron experience greater nuclear attraction. और ये क्यों feel कर रहा है? Because 4f orbital exhibit poor shielding. Okay? और इसी को lanthanide contraction भी बोलते हैं.
ओके डोंट वरी, वी विल सी दैट इन डिटेल फिलहाल के लिए. सो एज अ रिजल्ट, इसका रिजल्ट क्या हुआ फिर, ग्रेटर द अमाउंट ऑफ एनर्जी इज रिक्वायर्ड टू आयोनाइज द एलिमेंट्स ऑफ थर्ड ट्रांजिशन सीरीज. ओके, डी ऑर्बिटल क्या कर रहे थे, डी ऑर्बिटल के इलेक्ट्रॉन्स क्या कर रहे थे, दे आर प्रोवाइडिंग सम स्क्रीनिंग इफेक्ट. ओके, तो उसके वजह से आपका आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन थोड़ा सा शील्ड हो रहा था, वो उतना न्यूक्लियर अट्रैक्शन नहीं फील कर रहा था. बट 4F का शील्डिंग इफेक्ट निग्लिजिबल होता है, बहुत पुअर होता है. तो उसके वजह से आपका आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन बहुत ज्यादा फोर्स एक्सपीरियंस करेगा. ओके, सो दैट इज द रीजन व्हाई आयनाइजेशन एंथैल्पी ऑफ थर्ड ट्रांजिशन सीरीज आर मच हायर देन दोज ऑफ फर्स्ट एंड सेकेंड. तो कैसे जाते हैं, सबसे ज्यादा किसकी है, सबसे ज्यादा आयनाइजेशन एंथैल्पी कौन से सीरीज की है, थर्ड की है, उसके बाद सेकेंड की है, और उसके बाद फर्स्ट की है. दिस ऑर्डर यू हैव टू रिमेम्बर, एंड दिस इज द ऑर्डर फॉर फर्स्ट आयनाइजेशन एनर्जी. ऑलवेज रिमेम्बर, जैसे जैसे आप फर्स्ट आयनाइजेशन एनर्जी आपने देख ली ऐसी है, तो सेकेंड आयनाइजेशन एनर्जी जो होगी that will be higher than first ionization energy. Second ionization energy will be higher than first ionization energy. Third ionization energy will be higher than second ionization energy. Okay? Because of effective nuclear charge is increasing. Okay? So you have to remember this too. कि सेकेंड आयनाइजेशन एनर्जी ज्यादा होगी देन फर्स्ट, और थर्ड ज्यादा होगी देन सेकेंड. एंड दिस ऑर्डर फॉर फर्स्ट ट्रांजिशन, फॉर फर्स्ट आयनाइजेशन एंथैल्पी इन डिफरेंट ट्रांजिशन सीरीज. ओके, होप नाउ इट इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू व्हाट इज आयनाइजेशन एंथैल्पी एंड हाउ दे वेरी इन ट्रांजिशन एलिमेंट्स. सो नेक्स्ट इज योर थर्मोडायनेमिक स्टेबिलिटी ऑफ मेटल कंपाउंड्स. हमने कैरेक्टरिस्टिक्स में देखा था कि जो आपके ट्रांजिशन एलिमेंट्स है वो कंपाउंड्स बनाते हैं, राइट, दे आर एबल टू फॉर्म कंपाउंड्स. नाउ अगर वो कंपाउंड्स बना रहे हैं तो हमें देखना पड़ेगा ना वो थर्मोडायनेमिकली वो कंपाउंड्स जो बने हैं वो कितने स्टेबल है, राइट. तो ये स्टेबिलिटी हमें कौन देगा, दैट इज गिवन बाय आयनाइजेशन एंथैल्पी ऑफ ट्रांजिशन मेटल. ओके, सो व्हेन, जब अभी इधर ध्यान दो, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, व्हेन सम ऑफ द आयनाइजेशन एंथैल्पी, किसका सम, आयनाइजेशन एंथैल्पी का सम, कौन सी आयनाइजेशन एंथैल्पी, रिक्वायर्ड टू अटेन अ पर्टिकुलर ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ ट्रांजिशन मेटल आयन इज स्मॉल, इज स्मॉल. द थर्मोडायनामिक स्टेबिलिटी of the compound of the metal in that oxidation state is high. हमको एक metal atom से एक particular oxidation state का metal atom बनाना, like consider nickel. Nickel से हमको Ni dipositive बनाना, तो हमको कितनी ionization energy लगेगी, दो ionization energy लगेगी. In first ionization energy we will remove one electron, in second we will remove another. तो निकेल का में कन्वर्ट हो जाएगा, निकेल विल कन्वर्ट टू Ni डाइपॉजिटिव, राइट. सो नाउ अभी ये कन्वर्जन के लिए हमको कितनी आयनाइजेशन एनर्जी लगी, दो. तो इन दो आयनाइजेशन एनर्जी का सम जो है, एडिशन जो है वो स्मॉल होनी चाहिए. ओके, दिस इज योर second ionization energy. So addition of first ionization energy and second ionization energy is small. Agar ye kam hai, then is nickel dipositive se jo compound banega, wo thermodynamically stable hoga. Now abhi yaha pe example dekho. Compound containing Ni dipositive, matlab compound kis se bana hai? Nickel dipositive se bana hai. Are more stable than the compounds containing platinum dipositive. Nickel dipositive se bana metal compound zyada thermodynamically stable hai than
the compound which is made from platinum dipositive or the compound which contain platinum dipositive. Why this is so? Because less amount of energy is required for the ionization of Ni to Ni dipositive. Ye jo amount hai, the total amount which we required to convert Ni to Ni dipositive, ye kaisi hai? Ye small hai. Then the energy required for the ionization of platinum to platinum dipositive. अभी इसको कितनी एनर्जी लगी? लुक, यहाँ पे Ni को Ni डाइपॉजिटिव में कन्वर्ट करने के लिए टोटल एनर्जी, फर्स्ट आयनाइजेशन एनर्जी प्लस सेकेंड आयनाइजेशन एनर्जी इज 2.49 × 10³ किलो जूल पर मोल. बट प्लैटिनम को डाइपॉजिटिव स्टेट में कन्वर्ट करने के लिए कितनी एनर्जी लगी? 2.66 × 10³ किलो जूल पर मोल. तो कम किसकी है? निकेल डाइपॉजिटिव की है, राइट? तो हमें क्या चाहिए? हमें एडिशन ऑफ आयनाइजेशन एंथैल्पी स्मॉल चाहिए. ओके, तो इसीलिए Ni डाइपॉजिटिव से जो कंपाउंड बनेगा वो ज्यादा स्टेबल होगा. ओके, बिकॉज द एडिशन ऑफ फर्स्ट आयनाइजेशन एनर्जी एंड सेकेंड आयनाइजेशन एनर्जी फॉर निकेल इज लेसर. किसके कंपेरिजन में? प्लैटिनम के कंपेरिजन में. ओके, अभी एक दूसरा एग्जांपल लेते हैं. अभी कंपाउंड है जिसमें प्लैटिनम प्रेजेंट है प्लस 4 स्टेट में एंड निकेल भी प्रेजेंट है प्लस 4 स्टेट में. ओके, बट अभी निकेल को टेट्रा पॉजिटिव स्टेट में कन्वर्ट करने के लिए हमको टोटल कितनी आयनाइजेशन एनर्जी लगेगी? 11.29 × 10³ किलो जूल पर मोल. वेयर एज टोटल आयनाइजेशन एनर्जी विच इज रिक्वायर्ड टू कन्वर्ट प्लैटिनम टू प्लैटिनम टेट्रा पॉजिटिव इज 9.36 × 10³ किलो जूल पर मोल. तो अभी किसकी एनर्जी कम है? प्लैटिनम की कम है. ओके, सो नाउ एज द सम ऑफ आयनाइजेशन एंथैल्पी, फर्स्ट 4 आयनाइजेशन एंथैल्पी फॉर प्लैटिनम इज लेसर एज कंपेयर टू दैट ऑफ निकेल. So the compound containing platinum tetra positive is more stable than the compound containing nickel tetra positive. अभी समझ में आया why this is so? जिस compound में platinum plus 4 के state में present होगा वो compound ज्यादा thermodynamically stable होंगे, और जिस compound में आपका nickel dipositive state में present होगा उस compound, वो compound thermodynamically ज्यादा stable होगा. Because the addition of the ionization energy, the total ionization energy to get that oxidation state is lesser or should be lesser. Okay, hope it is clear to all of you what is thermodynamic stability, how we calculate thermodynamic stability. We calculate it on the basis of ionization enthalpy. Okay, next is melting point and boiling point. Now अभी मैंने characteristics में हमने पढ़ा था कि बहुत सारे transition elements metal होते हैं. Almost all the transition elements are metal. That means they show metallic properties. तो कौन सी metallic properties दिखाते हैं आपके metals? They are malleable, right? They are ductile. Then they show luster, metallic luster होता है. उसके बाद thermal and electrical conductivity बहुत अच्छी होती है. After that, they have that particular crystal shape, lattice होता है उनका. Okay, metallic bond strong होता है. So here it is, transition metal have HCP, CCP, BCC lattice. This you will study in solid state. Okay, so don't bother कि ये क्या है. आप solid state में पढ़ी लोगे ये क्या है. So this is hexagonal close pack, this is cubic close pack, and this is body centered cubic lattice. ये shape होते हैं और उनके नाम है. Okay. So all this, अभी जो atoms है which are present in your elements, they are held together by the strong metallic bond. अभी वो metallic bond में थोड़ा सा covalent character भी होता है. Okay? So अभी melting point और boiling point के लिए हमको क्या करना पड़ेगा? We had to melt that metal.
उस मेटल को मेल्ट करना, दैट मीन्स उसमें जो मेटालिक बॉन्ड है उसे ब्रेक करना. ओके, अभी हमने बोला मेटल में जो मेटालिक बॉन्ड्स है वो स्ट्रोंग है, तो उनको ब्रेक करने के लिए हमको एनर्जी कैसी लगेगी? ज्यादा लगेगी. एनर्जी ज्यादा लग रही है, दैट मीन्स आपका मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट कैसा होगा? हाइयर होगा, राइट? दिस इज बिकॉज द स्ट्रेंथ ऑफ मेटालिक बॉन्ड इज वेरी स्ट्रोंग. ओके, अभी ये स्ट्रेंथ कैसे बढ़ती है, मेटालिक बॉन्ड स्ट्रोंग कैसे होंगे? नाउ ऑलवेज रिमेम्बर, एज यू गो फ्रॉम, वन मोर, वन मिनट, एज यू गो फ्रॉम स्कैडमियम टू मैग्नीज, ठीक है, जैसे जैसे आप स्कैडमियम से मैग्नीज की तरफ आते हो, नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बढ़ते जा रहे हैं. यहाँ पे वन था, इन टिटेनियम देर आर टू अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, इन वैनेडियम देर आर थ्री अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, इन क्रोमियम देर आर फोर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, इन मैग्नीज देर आर फाइव अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन. सो अप टू डी फाइव कॉन्फिग्रेशन, अप टू डी फाइव कॉन्फिग्रेशन नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन इंक्रीजेस. और जब बॉन्ड फॉर्मेशन की बात आती है तो कौन से इलेक्ट्रॉन बॉन्ड फॉर्मेशन में पार्ट लेते हैं? यू आर आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन, राइट? दैट मीन्स आउटर मोस्ट कौन सा आपका? 4s. तो बॉन्ड फॉर्मेशन में कौन सा पार्ट लेगा? ns इलेक्ट्रॉन. विद दैट n माइनस वन d इलेक्ट्रॉन विल ऑल्सो टेक पार्ट इन बॉन्ड फॉर्मेशन. आपके d ऑर्बिटल के जो इलेक्ट्रॉन्स है वो भी बॉन्ड फॉर्मेशन में पार्ट लेंगे. अभी जितने ज्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे वो उतना ज्यादा ओवरलैपिंग करेंगे विथ अदर एलिमेंट, राइट? और जिसकी वजह से क्या होगा, आपके नंबर ऑफ बॉन्ड्स बढ़ेंगे, राइट? नंबर ऑफ बॉन्ड्स बढ़ेंगे तो उतना उसका स्ट्रेंथ बढ़ेगा, स्ट्रेंथ बढ़ेगा दैट मीन्स उतना ही आपका मेटल मेटालिक बॉन्ड स्ट्रोंग होता जाएगा. मेटालिक बॉन्ड स्ट्रोंग हो रहा है दैट मीन्स वी रिक्वायर्ड मोर एनर्जी टू ब्रेक दैट मेटालिक बॉन्ड, राइट? तो उसके वजह से इट हैज हाइयर मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट. यही हमने यहाँ पे देखा था इन योर प्रीवियस स्लाइड, राइट? इन द गिवन पीरियड द नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन इन डी ऑर्बिटल इंक्रीजेस अप टू डी फाइव. सो इसका रिजल्ट क्या है? मेटालिक बॉन्ड की स्ट्रेंथ इंक्रीज हो जाएगी और जिसके वजह से मेल्टिंग पॉइंट एंड बॉइलिंग पॉइंट भी इंक्रीज हो जाएगा. बट वॉट अबाउट आफ्टर डी फाइव कॉन्फिग्रेशन, है ना? डी फाइव के बाद क्या होता है? एज यू गो फ्रॉम डी सिक्स टू डी नाइन, अभी यहाँ पे क्या हो रहा है? नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन डिक्रीजेस, नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन डिक्रीजेस. लुक, मैग्नीज पे कितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन थे? फाइव थे. इन केस ऑफ आयरन देर आर फोर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन. इन केस ऑफ कोबाल्ट कितने हैं? तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है. निकेल में कितने हैं? दो है. कॉपर में एक है. जिंक में जीरो है. तो जैसे जैसे आप नीचे आओगे आफ्टर मिड सीरीज मैग्नीज के बाद अप टू डी फाइव नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बढ़ते जाएंगे, लेकिन एक मिड मिड आएगा मैग्नीज, उसके बाद नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन डिक्रीज होते जाएंगे. ओके, सो बिकॉज ये डिक्रीज हो रहा है तो अभी यहाँ पे जो मेटालिक बॉन्ड्स बनेंगे वो उतने स्ट्रॉन्ग बनेंगे क्या? नहीं बनेंगे. क्यों? क्योंकि नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन डिक्रीजेस, उनका ओवरलैपिंग कब हो जाएगा? ओवरलैपिंग कब होगा तो मेटालिक बॉन्ड कम बनेंगे, राइट? तो उतनी स्ट्रेंथ नहीं रहेगी. समझ में आया? आई होप इट इज क्लियर. ओके, सो यहाँ पे देखो, पेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन रिजल्ट्स इन डिक्रीज इन नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन फ्रॉम डी सिक्स टू डी नाइन कॉन्फिगरेशन. देखा अभी हमने, राइट? दिस डिक्रीजेस द स्ट्रेंथ ऑफ मेटालिक बॉन्ड एंड रिजल्ट इन प्रोग्रेसिव डिक्रीज इन मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट आफ्टर द मिडल ऑफ सीरीज. मतलब क्या हुआ? आपका मेल्टिंग पॉइंट एंड बॉइलिंग पॉइंट फ्रॉम द स्टार्टिंग ऑफ सीरीज स्कैडमियम से बढ़ता जाएगा, राइट? कब तक? मैग्नीज तक. बट आफ्टर मैग्नीज ये मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट डिक्रीज होता जाएगा. क्यों डिक्रीज होता जाएगा? बिकॉज नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स आर डिक्रीजिंग. नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन क्यों डिक्रीज हो रहा है? क्योंकि इलेक्ट्रॉन पेयर्ड होते जा रहे हैं, राइट? सो दिस इज द ग्राफ फॉर मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट. इनिशियली दे इंक्रीजेस, दे रीच अप टू सर्टन हाइट
एक पॉइंट आएगा जब आपका मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट मैक्सिमम होगा, उसके बाद वो डिक्रीज होना स्टार्ट हो जाएगा आफ्टर द मिडल ऑफ सीरीज. ओके, मैग्नीज का ये जो है मेल्टिंग पॉइंट एंड बॉइलिंग पॉइंट, दैट इज एक्सेप्शनली हायर. ओके, एक्सेप्शनली हायर बिकॉज ऑफ इट्स कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्चर. ओके, एंड दैट इज फॉर टेक्नीशियम सेम. ओके, सो इन फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज द नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन फ्रॉम स्कैडमियम टू क्रोमियम इंक्रीजेस एंड देन डिक्रीजेस. सो द स्ट्रेंथ ऑफ मेटालिक बॉन्ड एंड द मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीजेस टू स्कैडमियम टू क्रोमियम एंड देन डिक्रीजेस. आई होप दिस इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू. समझ में आ गया है मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट पहले इंक्रीज क्यों होता है? क्योंकि नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन इंक्रीज होता है, इंक्रीज होता है, दैट मीन्स दे विल मोर अवेलेबल फॉर द ओवरलैपिंग, राइट? वो जितना ओवरलैपिंग करेंगे उतना ज्यादा कोवेलेंट बॉन्ड कैरेक्टर भी बढ़ेगा और मेटालिक बॉन्ड भी ज्यादा स्ट्रोंग होंगे. जितने ज्यादा मेटालिक बॉन्ड स्ट्रोंग होंगे, उसको मेल्ट करने के लिए, उस बॉन्ड को ब्रेक करने के लिए हमको उतनी ही ज्यादा एनर्जी प्रोवाइड करनी पड़ेगी. तो जितनी ज्यादा एनर्जी उतना ज्यादा हाइयर मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट, और जितनी कम एनर्जी, जितना मेटालिक बॉन्ड कम स्ट्रोंग होगा उतनी कम एनर्जी लगेगी. नाउ व्हाट अबाउट मेटालिक कैरेक्टर? दिस इज ऑल्सो डिपेंड ऑन नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन. अभी हमने देखा कि अप टू d5 कॉन्फिग्रेशन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन इंक्रीज होते जाता है, लेकिन आफ्टर d5 द नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन डिक्रीजेस, राइट? बिकॉज ऑफ द पेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन. तो उसमें क्या होता है, जैसे जैसे नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बढ़ेंगे वैसे वैसे स्ट्रेंथ ऑफ मेटेलिक बॉन्ड इंक्रीजेस, और जितना मेटालिक बॉन्ड आपका स्ट्रांग होगा, जितना मेटालिक बॉन्ड की स्ट्रेंथ ज्यादा होगी, उतना आपका मेटल हार्ड होगा, उतना आपका मेटल हार्ड होगा. दैट मीन्स अगर हम स्कैडमियम से क्रोमियम या मैग्नीज तक की बात करें तो क्या होगा, आपका हार्डनेस बढ़ती जाएगी, राइट? बट आफ्टर मैग्नीज, क्योंकि नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, तो आपकी हार्डनेस थोड़ी कम होते जाएंगी. दैट मीन्स स्ट्रेंथ ऑफ मेटालिक बॉन्ड डिक्रीजेस. ओके, अभी हार्डनेस कम हो रही है, दैट मीन्स मेटल इज गेटिंग मोर सॉफ्टर. मेटल क्या होते जा रहा है, सॉफ्ट बनते जा रहा है. तो जिंक जो होता है, योर जिंक एंड देन कॉपर, जिंक कॉपर, आफ्टर दैट मर्क्यूरी, कैडमियम, ये जो आपके मेटल्स है ये सॉफ्ट मेटल्स है, दे आर नॉट हार्ड मेटल्स. वाई दिस इज सो, बिकॉज ऑल द इलेक्ट्रॉन्स विच आर प्रेजेंट इन दिस एलिमेंट आर पेयर्ड. अगर वो पेयर्ड है, दैट मीन्स उनका मेटालिक बॉन्ड का स्ट्रेंथ उतना स्ट्रांग नहीं है. तो स्ट्रेंथ स्ट्रांग नहीं है तो वो मेटल हार्ड होगा क्या? डेफिनेटली हार्ड नहीं होगा. तो दैट एलिमेंट्स आर सॉफ्ट मेटल्स. ओके, बट क्रोमियम, देन यूर टिटानियम, then tungsten, all these are hard metals. This you have to remember. This is the metallic property of transition element, which also depend on unpaired electrons, number of unpaired electrons. Okay, समझ में आ गया? So this thing you have to remember for melting point and boiling point as well as for the metallic प्रॉपर्टीज ऑफ ट्रांजिशन एलिमेंट्स. ओके, और यही चीज आपको ऑक्सीडेशन स्टेट्स के लिए भी याद रखनी है. अभी ऑक्सीडेशन स्टेट मतलब क्या होता है, ऑक्सीडेशन स्टेट इन विच द एटम इज प्रेजेंट इन द, लाइक अगर आप एक इलेक्ट्रॉन किसी कंपाउंड में एक मेटल एटम प्रेजेंट है, तो उसके सारे इलेक्ट्रॉन रिमूव करने के बाद वो किस स्टेट में होगा, दैट इज इट ऑक्सीडेशन स्टेट, राइट? तो यहां से आप अगर एक इलेक्ट्रॉन रिमूव कर दोगे तो ये क्या हो जाएगा, स्कैंडियम मोनोपॉजिटिव. यहां से एक रिमूव करोगे तो स्कैंडियम डाई पॉजिटिव, यहां से रिमूव करोगे तो स्कैंडियम ट्राई पॉजिटिव. ओके, सो आई विल सजेस्ट यू जस्ट गो थ्रू द बेसिक्स ऑफ ऑक्सीडेशन स्टेट, एंड इन अवर नेक्स्ट वीडियो वी विल सी व्हाट आर ऑक्सीडेशन स्टेट्स एंड हाउ दे वैरी इन ट्रांजिशन एलिमेंट्स. ओके, सो आज हमने क्या क्या पढ़ा, वो इसी एटॉमिक रिडाय, आयोनिक रिडाय,
उसके बाद हमने देखा आयनाइजेशन एंथैल्पी क्या होती है, उसके बाद हमने देखा थर्मोडायनेमिक स्टेबिलिटी ऑफ मेटल कंपाउंड्स विथ रिस्पेक्ट टू आयनाइजेशन एंथैल्पी, देन हमने देखा मेल्टिंग पॉइंट एंड बॉइलिंग पॉइंट, उसके बाद हमने देखा मेटालिक प्रॉपर्टीज ऑफ ट्रांजिशन एलिमेंट्स, राइट, व्हाई दे आर सॉफ्ट, व्हाई देयर आर सॉफ्ट मेटल्स, व्हाई देयर आर हार्ड मेटल्स. ओके, सो यू जस्ट हैव टू लिंक द कंसेप्ट विद वन अनदर, एक दूसरे को कंसेप्ट के साथ लिंक करो, लाइक एटॉमिक रिडाई, न्यूक्लियर चार्ज, आयनाइजेशन एंथैल्पी, तीनों को लिंक करके पढ़ोगे तो रट्टा नहीं मारना पड़ेगा, अदरवाइज यू ऑल हैव टू लर्न इट बाय हार्ट, जो नहीं करना है हमको, राइट, हमको कंसेप्ट समझने हैं और उसके बाद चीजें ऑटोमेटिकली ध्यान में रहेगी, नो नीड टू लर्न द कंसेप्ट. अच्छा ठीक है, ये बढ़ रहा है तो ये क्यों बढ़ रहा है, इसका रीजन क्या है, राइट, अगर ये बढ़ रहा है तो इसका इफेक्ट आपके दूसरे फैक्टर पे क्या पड़ेगा, दैट यू हैव टू लर्न, दैट यू हैव टू अंडरस्टैंड. ओके, सो आई होप दिस इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू, दिस ट्रेन्स आर क्लियर टू ऑल ऑफ यू, जस्ट रिवाइज इट वंस. Okay, and if you have any doubt, just let me know in the comment section. See you in next video. Till then, keep learning. Thank you.